बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और अस्सलाम वालेकुम। आज फिर एक छोटे से नए सफ़र की तरफ तैयारी है। एक वीक के बाद नजीब भाई, आप इनको जानते होंगे, और शाह साहब को भी आप जानते होंगे, भाई कर रहे हैं, लेकिन हमारे साथ इनका फर्स्ट सेकंड अच्छा ओ सॉरी व्लॉग पहला है, मगर मुलाकात है मेरे ख्याल में 1 2 3 4 5 बलूचिस्तान खान रैली और अभी वाली तो आज का दिन बहुत ज़्यादा गर्मी थी और सूरज सवा नज़र पर था, लेकिन हमारा प्लान पहले से था क्योंकि वीकली गैदरिंग होती है, लेकिन हमें साथ को पता नहीं था। नजीब भाई को पता था। आज नजीब भाई ने मुझे मैसेज किया है कि एक गेस्ट हैं लेकिन सरप्राइज़ है, तो ये शाह साहब हैं। हम लोग फौरा चौक पे खड़े हैं, डी खान में जो फौरा चौक है, और हम लोग 2 बंदों का वेट कर रहे हैं। आगे जाएंगे, फिर आगे 2 बंदे हमारा वेट कर रहे हैं, उसके बाद हम लोग राइड शुरू करते हैं, तो मिलते हैं। भाई कैसे हैं? सेहत अच्छी है। आज गर्मी किस तरह थी यार? आज मैं खुद गर्मी की वजह से ड्यूटी पर नहीं गया था, सुबह से गर्म है। मैंने कहा यार आज तो निकलने का दिन ही नहीं है। हाँ, आज सूरज सवा नज़र पे था। फिर 5 बजे मैं जैसे उठा हूँ, मैंने मौसम को देखा है ना, तो पहले मैसेज देखे पेशावर से एक दोस्त, उसने कहा यार आज मौसम बहुत अच्छा बन गया। फिर लकी का न्यूज़ में देख लिया कि वहाँ पर सेटिंग हो गई है, बारिश हो गई। तो आपने कहा बादल रवाना है, आ रहे हैं रास्ते पर। शुक्र, अच्छा मौसम हो गया, बहुत खूबसूरत मौसम हो गया। बिल्कुल, चले आए बैठते हैं। लिखी पे ठीक चलो मेहमान को खुश कैसे था मूड है? गान हाँ, अच्छा तो पहुँचो। कल से पहुंचे बारिश से बेबस है।